नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीटू। मैं एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल बेस्ट हेल्थ टिप्स में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फेफड़ों के अंदर गंदगी जमा है, टार जमा है, तो उसको आप साफ करके कैसे अपने फेफड़ों को मजबूत कर सकते हो एक बनी हुई आयुर्वेदिक मेडिसिन का उपयोग करके। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके अंदर फेफड़ों के अंदर टार स्मोकिंग करने की वजह से है या फिर पोल्यूशन की वजह से आपके फेफड़ों के अंदर गंदगी जमा हो गई है और आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है या फिर आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, थोड़ा सा ऊंचाई पर चढ़ते ही या फिर थोड़ा सा चलते ही अगर आपके सांस फूलने लग जाते हैं, आपको सांस लेने में कठिनाई है, यानी कि A to Z अगर आपके फेफड़ों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, कोई बीमारी है, तो आप एक आयुर्वेदिक मेडिसिन का हम रिव्यू करने जा रहे हैं। उस मेडिसिन का उपयोग करके आप अपनी सभी की सभी बीमारियों का सॉल्यूशन कर सकते हो और अपने फेफड़ों को मजबूत स्थिति में ला सकते हो। अब दोस्तों क्या उस मेडिसिन का नाम है, कैसे आपको उस मेडिसिन का उपयोग करना है और कहां पर आपको वो मेडिसिन मिलेगी, क्या उसके फायदे हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाल में सब्सक्राइब बटन उस पर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए घंटे के निशान को ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। दोस्तों हम बात कर रहे थे एक बनी बनाई आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में कि कैसे आपको उसका उपयोग करना, जो कि आपके फेफड़ों के अंदर स्मोकिंग की वजह से या पोल्यूशन की वजह से अगर आपके फेफड़ों के अंदर गंदगी जमा हो गई है तो आप उसको साफ कर सके और अपने फेफड़ों को मजबूत स्थिति में ला सके। मेडिसिन का नाम है दोस्तों नेचर श्योर। आप देख लीजिए, नेचर श्योर लंग्स प्योर मेडिसिन का नाम है। इसको दोस्तों प्रोवाइड करवाती है वेट एंड ड्राई पर्सनल केयर प्राइवेट लिमिटेड, जो कि FSSAI से अप्रूव्ड है, GMP सर्टिफाइड है, ISO सर्टिफाइड है। आप देख लीजिए, ये इसके ऊपर लिखा हुआ है, पढ़े लिखे बंदे आप इसको देख सकते हो। अब दोस्तों इस मेडिसिन का आपको सेवन का कैसे करना है, क्या इसके फायदे हैं, ये आप जान लीजिए। इस मेडिसिन का दोस्तों कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि इस मेडिसिन को अप्रूव किया है FSSAI ने, GMP सर्टिफाइड है, तो हम आंख मूंद कर इस मेडिसिन पर भरोसा कर सकते हैं। आयुर्वेदिक है, कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है। इसके ऊपर दोस्तों लिखा भी हुआ है और इसके अंदर आपको एक लिटरेचर भी मिलेगा, उसमें कैसे इसका उपयोग करना है, क्या क्या इसके फायदे हैं वो भी लिखा हुआ मिलेगा। लेकिन हम भी आपको बता देते हैं, इस पे दोस्तों वैसे भी लिखा हुआ प्यूरिफाई एंड डिटॉक्स लंग्स, यानी कि आपके फेफड़ों के अंदर जमा टार को या फिर जमा गंदगी को ये डिटॉक्स कर देगा और आपके फेफड़ों को प्यूरिफाई कर देगा। हील्स टिश्यू डैमेज ड्यू टू पोल्यूशन, यानी कि पोल्यूशन प्रदूषण की वजह से अगर आपके फेफड़ों के अंदर जो टिश्यूज होते हैं वो डैमेज हो गए हैं तो उनको ये ठीक कर देगा, उनकी उस बीमारी को ये कवर कर देगा। प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम स्मोकर कफ, यानी कि स्मोकिंग की वजह से अगर आपके फेफड़ों के अंदर बलगम जमा हो गई है, कफ जमा हो गया है, तो उससे काफी रिलीफ देगा और उस बलगम को दोस्तों बहुत जल्दी ये साफ कर देगा। बूस्ट लंग्स इम्यूनिटी एंड स्ट्रेंथ, आपके जो लंग्स होते हैं उनकी उसकी जो इम्यूनिटी पावर होती है उसको दोस्तों ये काफी हद तक बूस्ट कर देगा और उसकी स्ट्रेंथ, आपके फेफड़ों की जो स्ट्रेंथ है वो वैसी हो जाएगी जैसे कि आपको बीमारी होने से पहले थी, यानी कि ऑक्सीजन की सप्लाई आपके टिश्यूज के अंदर, आपके लंग्स के अंदर ज्यादा करेगा, जिससे कि आपके फेफड़े बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे, कोई भी उनके अंदर गंदगी जमा नहीं रहेगी और उनकी स्ट्रेंथ वापसी ऐसे ही हो जाएगी जैसे कि पहले थी। अब दोस्तों इस मेडिसिन को आपको खरीदना कहां से है, ये मिलेगी दोस्तों आपको Amazon पे, फ्लिपकार्ट पे ऑनलाइन। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक डाल दूंगा, उस पर ओके करके आप इस मेडिसिन को अपने घर पर मंगवा सकते हो। इसका सेवन कैसे करना है दोस्तों, ये कैप्सूल फॉर्म में आपको मिलेगी, दिखा देता हूं मैं आपको। कैप्सूल फॉर्म में दोस्तों आपको ये मिलेगी और एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को आपने सेवन करना है गुनगुने पानी के साथ। जो बंदे 18 साल से नीचे हैं या फिर जो महिलाएं गर्भवती हैं, स्तनपान करवाती हैं, जिनका ब्लड प्रेशर लो या हाई रहता है, वो इस मेडिसिन का उपयोग नहीं कर सकते। अदरवाइज सभी के सभी बंदे इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो। ये दोस्तों ग्रीन कलर के आपको 60 कैप्सूल मिलेंगे एक डिब्बे के अंदर। एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को आपने इसका सेवन करना है। आप गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन कीजिए। अपने फेफड़ों को आप काफी हद तक मजबूत कर सकते हो, उनके अंदर जितनी भी गंदगी जमा है उसको आप साफ कर सकते हो। बिल्कुल आयुर्वेदिक है, कोई भी इस मेडिसिन का साइड इफेक्ट नहीं है। इस मेडिसिन का उपयोग करते हुए कोई भी खास आपको परहेज नहीं करने हैं, बस ध्यान रहे कि 18 साल से नीचे आपकी उम्र ना हो, स्तनपान करवाती हुई कोई महिला ना हो, गर्भवती कोई महिला ना हो। बाकी सभी के सभी बंदे इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। GMP सर्टिफाइड है, FSSAI से अप्रूव्ड है, आंख मूंद कर हम इस कंपनी के ऊपर भरोसा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आशा करता हूं कि आपको वीडियो काफी पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना ताकि किसी जरूरतमंद व्यक्ति तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। दोस्तों मैंने एक वेबसाइट बनाई है
www.rambanilaj.com। अगर आप इस वेबसाइट पर जाते हो तो सभी की सभी बीमारियों का इलाज आपको हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा। आप वहां पर जाकर आसानी से पढ़ सकते हो। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।